छुआ को ज्वर होउछि कि नहीं, ज्वर हेले बेले केतबेले आसुछि, लगातार रहउछि ना मझिरे मझिरे छाड़ी जाउछि, काश केतबेले होउछि, सकाळे होउछि ना राति रे होउछि, कोन खाइले अधिका होउछि सेतब जिंस आपण कहबे। क्षीरर मध्य किछि छुआंकर एलर्जी थाए, तेणु सेथिरे छुआ क्षीर खाऊ खाऊ काश हबो। साधारणतः गाई क्षीर बा बाजार रे मिलुथुवा क्षीर देबे नाही। पिलांका डॉक्टर संकल्प टीवी रो माँ मानू सचेतन करने ये जो प्रयास एथिरे आपण माने आमको साहाय्य करुथुवारु बहुत धन्यवाद। आपण देखंतु, सब्सक्राइब करंतु, लाइक करंतु एवं आपणकर इच्छा अनुसार मतामत दियंतु बा प्रश्न पचारंतु। स्वेट क्लोराइड टेस्ट सिस्टिक फाइब्रोसिस रे करा जाए, सेटा कले जना पड़िबो जन्मगत काश डिफेक्ट। जन्मगत काश डिफेक्ट कौन? छुआ जन्म है पर माँ क्षीर खाइला देखाला काशुची। कहीं काशुची? कहीं तार खाद्य नली और श्वास नली जोड़ी हो जाए, एट्रेसिया कहता। तेणु सेटा होउची माने तुरंत जाइकरी पेडियाट्रिक सर्जन को देखेबे, ऑपरेशन कले से छुआ बंची जाई परिबो। जदि न कले खाद्य जहाँ खाइबो जाइकि श्वास नली जाइकि लंग्स रे गदा हो गले छुआ बचिबनी। तेणु जन्म है बेले देखिले जदि छुआ माँ क्षीर खाऊ खाऊ काश होउची एवं खाई पारु नहीं, तुरंत डाक्तर को देखांतु। देखैकरी सांगे सांग नहींकरी पेडियाट्रिक सर्जन को देखांतु, से ऑपरेशन करदेबे, करदेले छुआटी भल हो। दुई, जन्म है क्षणी जदि नाक बंद हो जाइए, निश्वास नहीं पारुनी, छुआ पाटी बाटे निश्वास नौची, से मध्य काश हम। तेणु ताकू नहीं तुरंत देखांतु डाक्तर को। जदि एट्रेसिया थी नाकर सी करेक्शन करदे, से छुआ भल हो। तीन, गोटे है आपणकर ग्रहण खंडिया बोली ताको कहती, क्लेफ्ट लिप, क्लेफ्ट पैलेट। ओठर ऊपर ओठ नथिबो, ताळू नथिबो एवं निश्वास नहीं पार नथिबो, श्वास नली खाद्य नली एकाकार हो जाइथिबो, सेठी मध्य क्षीर खाइला बेले छुआ को काश हबो। तेणु तुरंत जाई डाक्तर को देखांतु। 3 सेट रे सेटा को ऑपरेशन करियबो एवं से छुआ माने मध्य माँ क्षीर खाई परिबे। गोटे ऑब्टुरेटर, आर्टिफिशियल ऑब्टुरेटर करिकि लगे देबे डेंटिस्ट माने एवं निपल सील देकर छुआ खाई परिबो एवं तार ऑपरेशन, प्रथम ऑपरेशन, द्वितीय ऑपरेशन, तृतीय ऑपरेशन है छुआ आराम रे माँ क्षीर खाइबो। 4, है पाकस्थली खाद्य जाऊँगी, खाद्य ऊपर को उठी आसूची। कहीं उठी आसूची ना माँ खाया को देला बेले चापिकी धरू नहीं, छुआ पेटे पवन पशि जाऊँगी। छुआ को माँ पेटेकी शोला बेले क्षीरटा ऊपर को उठी आसला, पाकस्थली अम्ल पलि आसला छाती को आसला क्षणी तंटी लगिला माने अम्ल सांगे सांगे काश है। तेणु खाया को देला बेले भल भाव में बर्पिंग करी खाया को देबे एवं बड़ छुआ मानकर मध्य ए जिनस हो पारे। खाइला बेले पानी देबे नहीं, पानिया खाद्य देबे नहीं एवं खाया को देला बेले केवल माँ क्षीर छड़ा जदि जिते अन्य खाद्य देबे छुआ को बसैकी खाया को देबे। 5, कोड़े पकईकरी जेजेमा कौन करे, बहुत बेले माँ क्षीर पाऊ नहीं कहीकि डबा क्षीर चामच चामच कर तंटे जबरदस्ती पड़ा देकर गिड़ी दिए। गिड़ी देला क्षणी जदि खाद्य पशिगला श्वास नली भितर छुआर काश हम। तेणु आपड़ सावधान रे, सेमतिया करें नहीं। जेजेमा मान को मना करूँ, गोड़े पकई खुईबे ना। गोड़ उपर गोड़ ये करदे, गल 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 छुआ हो तादेह क्षीर खुई दिखती, से छुआ श्वास नली भितर क्षीर पशि जाए, छुआ मरी जाए। तेणु मना करेंगे से भाव में खुआइबा। 5, जन्म है बेले जदि छुआर रेस्पिरेटरी सिंसिटियल भाइरस है, छुआ पेली है एवं छुआ देहरे ज्वर रहा, यहाँ गोटे भूताणु जनित रोग। तेणु तुरंत नहीं डाक्तर को देखेबे। डाक्तर देखला परे ताकू नेबुलाइजेशन करेंगे कि ताकू औषध देवे कि जदि इन्फेक्शन थाए एंटीबायोटिक देवे। डाक्तर जहाँ कहे से अनुसार चली मानिक चलिए, ताले छुआ भल हो। आसला 6 मास। 6 मास रे जो छुआ को काश हुए, साधारणतः गाई क्षीर बा बाजार रे मिलुथुवा क्षीर देबे नहीं एवं बाजार रे मिलुथुवा क्षीर देले क्षीरर मध्य किछि छुआंकर एलर्जी थाए। तेणु से छुआ क्षीर खाऊ खाऊ काश हम कि झाड़ार कन्स्टिपेशन हम। तेणु से भाया छुआ को क्षीर देबे नहीं। बड़ जिनिस है, बहुत माँ मान को धारणा दे दिया जाए क्षीर गोटे महान खाद्य एवं क्षीर रे छतुआ गोलैकी दे दियो, क्षीर रे सब जिनस गोलैकी दे दियो, डाली कि बाहर जिनस दबा दरकार नहीं। सेगुड़िक भूल धारणा। जो छुआ देह क्षीर एलर्जी थाए से जन्मरू थाए
एवं बड़ है पर्यंत तेणु से छुआ को थंडा सर्दी सब धर तेणु जदि सेमिति अच्छी देखिले मिल्क एलर्जी आपण नियरेस्ट डाक्तर को जाई देखातु देखेले सी देखिक डायग्नोसिस करेंगे और से क्षीर खाइब कि नहीं कहे स्कूल जीवा पूर्व छुआ एकदम सुस्थ थी स्कूल गला चारशाड़ी गला UKG गला LKG गला प्रथमे देखिए छुआ को इन्फेक्शन है कारण बेसी छुआ सागर मिसे छुआ देहर रोग प्रतिरोधकारी सब रोग को चिन्हे तेणु 2 मासरे 3 मासरे छुआ को टे काश हम तेणु तुरंत देखेबे डाक्तर को जदि 3 दिन भितर काश भल हो गला सेटा भूताणु जनित काश व्यस्त हबार ना आदि 3 दिन अधिका है ताले सेटा है बैक्टेरिया जो काश तेणु डाक्तर को देखे औषध खाइबे तापरे छुआ को जो काश है से बापा माँ बहुत डरी जाती कौन करी प्रति वर्ष प्राय 3-4 थर अधिका लगातार काश लगी रोचे तेणु से गुड़ाक डाक्तर को तुरंत परामर्श करते एवं कले डाक्तर कहीदेवे किभली भाव में रखिले किभली भाव में खाइबा देले किभली भाव में जत्न ने छुआर काश हेनी डाक्तर को पाखु जितेबाला जाऊँगी से मन रखतु एतिकी जिनिस मन रखिए कौन छुआ को ज्वर होउछि कि नहीं ज्वर हेले बेले केतबेले आसुछि लगातार रोची ना मझे मझे छाड़ी जाउछि तापर देखिए काश काश केतबेले होउछि सकाळे होउछि ना रातिरे होउछि कौन खाइले अधिका होउछि सेतक जिनिस आपण कहिबे तापर हैला आपणकर बांती खाइला बेले काशी काशी बांती करी पकाउछि कि सेगुड़ा मन रखिए डाक्तर को जाइए कहे एवं शोला बेले बेसी काश होउछि कि दिन बेले काश होउछि ता मध्ये डाक्तर को कहे एवं कौन खाइले काश होउछि को जगह को गले काश होउछि आउ कौन कले छुआर काश हो नहीं ता मध्ये डाक्तर को कहे तेणु एतक गला छुआंकर काश 6 वर्ष पर्यंत